सो ईशा, सबसे पहले तो कांग्रेचुलेशन आपके फर्स्ट सीजन के लिए। सॉरी, कैन वी स्टार्ट अगेन? मेरे को कहां देखना है? ओके, एंड व्हेन डू आई लुक एट हिम? तो मैं आपको देखूं या इधर देखूं? कैमरा। सो सबसे पहले तो कांग्रेचुलेशन आपके फर्स्ट सीजन के लिए। सेकंड सीजन आ रहा है, क्या कुछ आप एक्साइटेड हो? मैं तो बहुत ही एक्साइटेड हूं, बिकॉज़ सी देयर इज अ डिफरेंट थ्रिल टू गेटिंग अ सेकंड सीजन ऑफ अ शो, क्योंकि पहला सीजन जब आता है देन यू डोंट नो हाउ इट्स गोइंग टू बी, यू डोंट नो हु योर ऑडियंस इज, बट फॉर व्हाट द फोक्स वी हैव अ वेरी लॉयल ऑडियंस एंड वी आर वेरी ग्रेटफुल टू आवर फैंस एक्चुअली, बिकॉज दे आर द रीजन वी गेट अ सेकंड सीजन। सो वी आर वेरी एक्साइटेड अबाउट इट दिस टाइम। इट्स पहले सीजन में इट वॉज निखिल डीलिंग विद अनीताज फैमिली, दिस टाइम इट्स अनीता विद निखिल्स फैमिली, सो इट्स वेरी एक्साइटिंग एंड इट्स डिफरेंट एंड वी हैव मोर ड्रामा, so it's not only jokes this time, so it was more interesting for us as actors also to do. So first season mein har ek episode mein ek concept dikha tha, is baar kya kuch hone wala hai, kuch different? Ab to main aapko ye bata nahi sakti hu because maybe they might cut me out of the show if I talk too much, lekin isme kya different ho raha hai na, that we've really explored drama in this show. Pehle season mein I think jo circumstances the wo situational the, एंड पहले सीजन की एक नॉवल्टी थी कि इट वॉज द गाय विद द गर्ल्स पेरेंट्स, यू नो, विच इज़ समथिंग दैट डजेंट हैपन, एंड इट वॉज द फनी सिचुएशन, बट जो भी होता था जैसे कि पापा की गाड़ी ठोक दी या ये हुआ, इट वॉज ऑल की एक सिचुएशन आती है और उसके साथ वो कैसे डील करते हैं। दिस सीजन हैज़ अ लॉन्गर आर्क एंड इट हैज़ दिस टाइम हिज पेरेंट्स एंड हिज फैमिली कमिंग एंड स्टेइंग विद अस, एंड वॉट डज दिस वुमन हु इज दिस इंडिपेंडेंट स्ट्रॉन्ग वुमन, suddenly she starts feeling like a bahu and she starts doing these bahu like things, and why is that, you know, why are we fed with that kind of concept? So it's about that, it's also about lots of interpersonal relationships between their family, so bahut kuch hone wala hai and yeah, I'm very excited. So first time on Balaji ke sath associate karte wakt kuch kaisa experience tha aapka ab tak ka? Hamara to bahut hi acha experience tha. Hamare jo producer the Tanveer Bukwala with Ding, he actually got a great cast together. And Ekta was very supportive, you know, she really let us do what we wanted to do. The experience was great. I had such a good time with this cast. I had such a good time with this character actually, because this character Sonali in the Dysfunctional Family show is very similar to me. So four or four saal ho gaya ab tak ki journey mein, kya kuch naya seekhne mila, kya kuch janne mila about the industry? I to feel like I've become a brand new person actually. To matlab abhi main to itna kuch naya sikha hai ki I can't even remember who I was 4 years ago, honestly. I think what Bombay has taught me as an actor of course is that, you know, yahan pe actually the real work, actors love to act, so that never feels like work. It's when you are looking for work that that actually feels like the work, and it's taught me how to be very grateful for everything that's come my way now. So jab aap title sunti hai what the fall, matlab kya kuch aata hai sir? I'm sorry, what the fall, jab aap title sunti hai different hai concept? आप क्या चाहते हो कि मैं हिंदी में बात करूं? हां, पूछो, हिंदी में बोलेंगे तो ज्यादा बेटर है। हां सॉरी, आगे हां वाटरफॉल्स, वो तो इंग्लिश में बोलना पड़ेगा। सो बोलिए, यू गॉट टू आस्क मी द क्वेश्चन अगेन, आई फॉरगॉट। सो जब आप सुनती है टाइटल वाटरफॉल, क्या कुछ आता है आपके जहन में, क्योंकि पब्लिकली बहुत ज्यादा ये मैं एक तरह से मैसेज भी देता है। या इट इज़ एग्जैक्टली वॉट यू सेड, बिकॉज वैन यू आर जब वैन यू आर एक्चुअली जैसे ये अगर ये सिचुएशंस आती है ना, कि कोई भी ऐसा है नहीं जो कि जो हु वॉन्ट्स टू डील विद द इन लॉज लाइक दैट, मतलब मेरी शादी तो नहीं हुई है लेकिन आई नो फ्रॉम माई सिस्टर एंड फ्रॉम माई फ्रेंड्स दैट एक मोमेंट ऑलवेज आता है कि वेयर यू आर लाइक व्हाट द फक मैन, यू नो, बिकॉज आई थिंक क्या होता है ना फैमिलीज में स्पेशली आफ्टर यू गेट मैरिड इज दैट कि एक एक्सपेक्टेशन है कि ये जस्ट बिकॉज कि मैंने इससे शादी कर लिया है इसके माँ बाप मेरे माँ बाप बन गए हैं, इसकी बहन इसके भाई मेरे भाई बहन बन गए हैं, लेकिन ऐसा है नहीं, बिकॉज मतलब हम अपने भाई बहन अपनी फैमिली के साथ कितने सालों से रह रहे हैं, लेकिन सडनली ऐसा होता है कि यू हैव जस्ट ड्रॉप्ड इन ओवर हियर एंड नाउ यू एक्सपेक्टेड टू प्रिटेंड दैट दिस इज़ माई फैमिली, द ट्रूथ इज इट्स नॉट, एंड यू स्टिल हैव टू एक्ट लाइक दे आर, यू हैव टू बी योर सेल्फ अराउंड दैम, यू हैव टू ऑल्सो बी पोलाइट अराउंड दैम, सो आई थिंक वो जो डाइकोटमी आती है ना, दैट्स अ डिफिकल्ट बैलेंस टू स्ट्राइक, हाउ टू बी योर सेल्फ एंड हाउ टू ऑल्सो बी लाइक्ड एंड लव्ड बाय देम, विच इज़ वेरी डिफिकल्ट, पीपल हु नॉर्मली नो यू वेरी वेल देन इट्स डिफिकल्ट टू लाइक एनी वन, राइट, यू नो देम दैट वेल, सो दिस इज एग्जैक्टली व्हाट द शो इज अबाउट। सो
सॉफ्टवेयर में नीचे जब आपने वेब सीरीज मतलब आपने ज्वाइन की या आप उस पर कास्ट हुई तो आपको आपने सोचा था कभी इतना ग्रो करेगी वेब सीरीज ऐसे? कभी नहीं, मैंने बस एक तुक्के पे कर लिया ऑनेस्टली. लेकिन क्या हुआ था कि मुझे एक ऑडिशन का कॉल आया एंड आई वेंट. एंड एक्चुअली सीजन वन में मेरे शूटिंग डेज बहुत कम थे क्योंकि ऑल्दो वो कैरेक्टर तो हर एपिसोड में है लेकिन अगर आप देखें वो सिर्फ एक ही एपिसोड में घर आती है तो उसके जो सारे सीन्स हैं वो निखिल के साथ फ़ोन में हैं. तो दो दिन में मेरे सारे ऑफिस के सीन्स उन्होंने निपटा दिए थे बिकॉज लोकेशन ऐसे चलती है कि इट्स द एक्चुअल लोकेशन दैट टेक्स टाइम. तो मेरे लिए ये सिर्फ 5-6 दिन का काम था और बट द कैरेक्टर गॉट अ लॉट ऑफ लव एंड इट वॉज अ वेरी स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर. नो वुमन हैड एवर बीन प्रोजेक्टेड लाइक दैट इन द वेब स्पेस. कि एक हस्बैंड है, एक औरत है जो अपने हस्बैंड से उम्र में बड़ी है, स्टैचर में बड़ी है, उसकी सैलरी उसे ज़्यादा है, लेकिन द हस्बैंड स्कूल विद इट एंड शी स्कूल विद इट. सो आई डोंट थिंक कि ऐसा प्रोजेक्शन आया था तब तक इंडियन वेब स्पेस में. सो मुझे क्या पता था कि ये होने वाला था बट सडनली वो इट बिकेम सच अ बिग हिट. सो वेरी ग्रेटफुल. सो आप कितना कंफर्टेबल मानती हैं अपने खुद के लिए और वेब सीरीज को, कितना आप कंफर्टेबल मानती हैं इसमें काम करने? सी मेरे लिए बहुत ही कंफर्टेबल स्पेस रही है क्योंकि मेरा जो एक्टिंग का स्टाइल है आई थिंक एक्टिंग इज़ व्हेन यू आर नॉट एक्टिंग. यू नो गुड कास्टिंग तब होती है जब द एक्टर हैज़ टू एक्ट द लीस्ट. सो दैट वे जो वेब स्पेस है वो उसका जो ऑडियंस है वो इतना रिसेप्टिव है. यू नो दैट ऑडियंस इज़ वेरी हंग्री फॉर रियल स्टोरीज एंड वी एज एक्टर्स आर वेरी हंग्री टू डू रियल एक्टिंग. सो दिस हैज़ वर्क वेरी वेल. यू नो इट्स नॉट लाइक कि हम दूसरी एक्टिंग नहीं कर सकते हैं, इट्स नॉट लाइक कि वो ऑडियंस दूसरी कहानी नहीं दे सकती है, लेकिन जो उनका एक जो प्रेफरेंस है कि हाँ ये मेरी टाइप की कहानी है, आई थिंक दैट ऑडियंस हैज़ फाउंड देयर एक्टर्स एंड दोज एक्टर्स हैव फाउंड देयर ऑडियंस. सो दैट वे इट्स वर्क्ड वेरी वेल फॉर मी. आई मीन आई वुड लव टू डू फिल्म्स एंड टेलीविजन ऑफ कोर्स, लेकिन फिलहाल के लिए ये मेरे लिए अच्छा जा रहा है. सो ईशा, साथ ही साथ आप इंडस्ट्री का हिस्सा हो, तो इंडस्ट्री में काफ़ी कुछ चल रहा है आज, तो उसके बारे में क्या कुछ कहना है आपका और कितना ज़ायद है, कितना आप मानती हैं इस बात को कि वुमेन हैरेसमेंट नहीं, बहुत सी काफ़ी चीज़ें हैं जो चल रही है, उसके बारे में क्या कुछ कहना है? सर इस कंट्री में ऐसी कोई वुमेन है ही नहीं जिस हु हैज़न्ट डेल्ट विद दिस इन सम वे ऑर द अदर. Since we are children, we are dealing with this. And I actually am glad that this movement is happening because what it's doing is that it's empowering the women who are talking are empowering the other women to talk. And it's also, kya hota hai, a victim goes through a lot of shame. They think it's their fault. That's the nature of trauma. And it's really important for these women to know that it was not their fault. So I am very grateful that people are doing this because the women who are speaking up, they're not doing it for themselves, they're doing it for us. They are going to make our life simpler and safer. So I'm very happy it's happening. So industry mein jaise bade bade naam bhi aaj samne aa rahe hain, usse aap kis tarah dekhte hain ki jinki respect hoti thi, jinke log matlab inspiration hote the unke naam aa rahe hain, to usse aap kis tarah dekhte hain? Dekhiye jo cases hain uska main bol nahi sakti hu ki kya hua kya nahi hua, individual cases ki main baat nahi kar sakti hu. I think it's important that the women speak. I think ye actual jo responsibility hai media pe hai कि ये जो केसेस हैं वो ठीक तरह से इन्वेस्टिगेट हों, ठीक तरह से कवर करें. इट शुड नॉट बी कि कोई भी चीज़ ऐसे बढ़ जाए दैट पीपल डोंट नो व्हाट द एक्चुअल स्टोरी इज. आई डू बिलीव दैट यू नीड टू साइड्स. विक्टिम्स द वुमेन हैव बीन विक्टिम्स ऑफ्टन एंड देर इज़ नो रीज़न फॉर देम टू स्पीक अप लाइक दैट अदरवाइज. लेकिन इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि मीडिया का एक जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें एक स्लांट ना होए. सो देर शुड बी अ रियल रिपोर्ट दैट कम्स. Because it's ऐसे भी हो सकता है कि कोई कुछ भी कह दे, लेकिन it needs to be that people have actually, you know, looked into this and they're reporting for real. So premiere का trailer भी आ गया, क्या कुछ compliment मिले आपको after the trailer? मेरे को तो बहुत ही compliments मिले हैं. Actually show भी आ गया है. Okay. So trailer जब लोगों ने trailer देखा, everybody was very intrigued कि ये क्या चीज़ है, क्योंकि trailer का जो drama है बहुत high है. तो इस show में भी ऐसा ही है कि जब भी drama होता है उस ड्रामे के अंदर एक जोक आ जाती है, और जब भी जोक होती है उस जोक में कहीं से कोई पेन आ जाता है. सो द एंटायर शो इज़ लाइक दिस. एक क्राइसिस होता है लेकिन लोग हंसने लग जाते हैं, लोग हंसते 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 फिर एक क्राइसिस आ जाता है. सो दैट वे ये 10 एपिसोड में रियल लाइफ काफ़ी अच्छी तरह से कैप्चर हो गई है. सो आपने किस तरह का प्रोजेक्ट आप करना, किस तरह का कॉन्सेप्ट आप उसमें काम करना चाहेंगे इसके बाद? इसके बाद मेरे लिए कुछ गुड और बैड नहीं है, बस इंटरेस्टिंग या अनइंटरेस्टिंग है. I would love to explore. अभी जो ज़्यादातर जो शोज़ मैंने किए हैं वो थोड़ा फैमिली ओरिएंटेड है, या तो एक डिसफंक्शनल फैमिली है इस शो में या तो एक फंक्शनल फैमिली है व्हाट द फोक्स में.
So I would love to explore a space of just a couple and their relationship, or I would love to explore something which is just heavy plot driven. क्योंकि जो मेरा जो ज़्यादा काम होता है वो बहुत character driven रहा है, जो मेरे लिए बहुत satisfying है. लेकिन अगर कुछ kind of plot driven चीज़ वैसे आ जाए, जो story ऐसे बढ़ती है, that would be interesting for me also. So lastly, क्या कुछ कहना चाहते हैं अपने friends को और जो होने वाले होंगे भी? I want to say thank you to all the fans. जो भी अभी तक मैं काम कर रही हूँ और हम सब जो हमारी बिरादरी में काम कर रहे हैं वो उनकी वजह से ही हो रहा है. स्पेशली इन दिस वेब स्पेस, अगर लोग ये काम देख रहे नहीं होते तो ना तो हमारे शो को सीज़न 2 मिलता, ना तो द अदर शो को सीज़न 1 मिलता. तो आपके देखने से हमें काम मिल रहा है. सो थैंक यू. Tell me when we're shooting. Hey, Tanya, again, here we're back. We're going to be doing this all day while I pretend like I'm laughing okay, at something. I'm you say, up for it. Maybe you should make an actual joke. I can actually laugh. Okay. So not have to think about it. Think about it. Go for the next one. Maybe. Yeah, you should just go online and find some jokes for me to laugh. Is that good enough? All a part of the thing. It's nice. Now it's zoomed into your eyes. Oh my god.